subscribe to my channel, and also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification. कर रहे हैं रेलवे का जो हाईलाइट जारी किया कोरोना वायरस को लेकर, क्या कहना है आपका? सर मेरा यही कहना है कि जो रेलवे ने अपने बचाव के लिए, जो यात्रियों को बचाव के लिए जो किया है वो बहुत ही अच्छा किया उन्होंने, और वो जो भी किया है सब डॉक्टरों की सलाह से किया है। अच्छा, पर्दा हटाने के भी आदेश किए गए हैं, कंबल ना देने के आदेश किए गए हैं, इस पर आपकी प्रतिक्रिया क्या है? सर जैसे कि आप बता ही रहे हैं, डॉक्टर और जो टीचर्स बता रहे हैं कि पर्दा हटाने से, छूने से या कपड़ा छूने से किसी उसी से फैलता है वो, तो ये तो रोज़ रोज़ धुलता नहीं है साल में, ये तो साल या 6 महीने में जितने दिन में धुलता है उसी हिसाब से धुलता है। सफ़र में आप क्या एहतियात बरत रहे हैं इस समय? यही एहतियात बरत रहे हैं, या तो किसी से हाथ भी नहीं मिला रहे, और जो कपड़ा है तो उसको छूने की कोशिश हम नहीं कर रहे हैं। कैसी सुरक्षा महसूस हो रही है आपको? अब तो जैसे कि पर्दा हटा देंगे तो उससे काफ़ी ठीक रहेगा। ठीक है। ये जो कोरोना वायरस का संक्रमण है ये रेल यात्रियों में ना फैले, इसके लिए रेलवे बहुत सारे प्रयास कर रही है। उसमें स्टेशनों की क्लीनिंग हम रेगुलरली करते हैं, और उसको बहुत सारे केमिकल्स वगैरह जहाँ पे लोगों के हाथ वगैरह जाते हैं उसको किया जा रहा है, उसको बार बार साफ कराया जा रहा है। फ्रिक्वेंसी बढ़ा दी गई है। जो कोच हैं, डब्बे हैं, उसमें भी जहाँ पे लोगों का हाथ लगता है वो एरिया स्पेसिफिकली क्लीन किए जा रहे हैं, केमिकल्स यूज किए जा रहे हैं, और फ्रिक्वेंसी बढ़ा दी गई है वहाँ पे भी। इसके साथ ही एक बड़ा निर्णय आज उत्तर मध्य रेलवे ने ये लिया है, जो कंबल दिया जाता था, क्योंकि उसकी धुलाई का डेली धुलाई का फ्रीक्वेंसी नहीं है, तो कंबल को डिसकंटिन्यू कर दिया गया है 31 मार्च तक। इसी तरह से पर्दे से भी संक्रमण का थोड़ा खतरा बन सकता है, इसलिए पर्दे को भी डिसकंटिन्यू कर दिया गया है 31 मार्च तक। टेम्परेचर इस तरह से एडजस्ट किया जाएगा कि कंबल की आवश्यकता ना पड़े यात्री को, बट फिर भी यात्रियों से अपील है कि अगर उनको आवश्यकता लगे तो वो अपना कंबल लेके आएँ। ये उनके बचाव के लिए ही किया जा रहा है, तो उनसे सहयोग अपेक्षित है, और 31 मार्च के बाद इस डिसीजन को फिर फर्दर रिव्यू करके जैसा डायरेक्शन रहेगा उसके हिसाब से काम किया जाएगा।